इन्वेस्ट राजस्थान 2022 समिट का आयोजन होगा। आपको बता दें कि इन्वेस्ट गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान टू एड्रेस अस, मिस्टर पेडनेकर इज अ सीनियर ऑफिसर ऑफ इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस। ओवर टू यू मिस्टर पेडनेकर। थैंक यू संजय जी। ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स शकुंतला रावत जी, अर्चना जी, हिज एक्सीलेंसी सुधाकर दलेला सर, रुक्मिणी जी, धीरज जी, माइकल मैकेब एंड मेजर सचिन एंड ऑल द एस्टीम्ड डिग्निटरीज एंड गेस्ट हु आर प्रेजेंट हियर इन टुडेज रोड शो फॉर राजस्थान। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग इन सच लार्ज नंबर्स। इट्स रियली हार्टनिंग टू सी दैट यू आर अटेंडिंग दिस इन्वेस्ट राजस्थान रोड शो ऑफ आवर्स। It's very nice to see the sheer numbers, for which I would like to thank, of course, the Confederation of Indian Industry and your chapters in the US for having contributed towards this. Thank you for that. Of course, the intent of the Invest Rajasthan Summit is to get as much investment as possible to the state. And I'm happy to report that in the run-up to the event, which is going to take place in January, 24th and 25th of January, we have so far logged up about $65 billion of investment that is going to come into the state. Now that is an extraordinarily large number, and it's a billion with a B. So that is the kind of investment that is being locked up. And the good thing is much of it is coming domestically from within the country. We are also getting international investment from the Middle East, from Southeast Asia, from East Asia like Japan, Korea, etc., and even from China. However, having said that, considering our very deep and long-standing relationship with the United States, comparatively, we think there's a huge amount of scope for getting even further investment, especially from the United States. Because of the sheer strength of the industry which is located there in the United States, the strength of our diaspora which is there in the United States, and for all these reasons, I think there's a huge amount of potential which is there. So I think what all are the investment opportunities which are available has been very, very in a very detailed manner spoken of by Archana, and it's there in the film also. And I would like to encourage you to also have a look at our website. You'll find a lot of opportunities which are available there. But I think I'll come straight to the point. The point is that in case you are interested in doing business with Rajasthan, there are a lot of opportunities which are there. I would encourage you to visit a website called invest.rajasthan.gov.in, where in case you have a proposal which is ready with you, you can send across the proposal, we'll analyze it, and we'll immediately get back to you within 3 working days with our response to that proposal. We'll tell you as to what is it that we can offer to you. Let me start with land, for example. Land is something that is that can be easily available for your business proposal. And even sitting there in the United States, even right now, you can have a look at the website, and you can go to every individual plot. And for every plot which is available for offer for investment, you can even have a 360 degree view of every plot which is there. You can find a drone photography and all kinds of images and maps, etc., layout maps, etc. So even sitting there in the United States, you can see what all is available as if you were out here and looking at the land. And even sitting in United States or anywhere in the world for that matter, one can participate in the e-auction which is available completely electronically, and then one can even buy the piece of land. And at the same time, you can give your proposal and you'll be eligible for various kind of package incentives like capital subsidy, investment subsidy, interest subsidy, employment subsidy, etc. I would like to just state that our incentive packages are one of the most aggressive in the country right now. So all that I would like to say is, and after you see everything and when you do decide to come over, you will be our honored guest from the state of Rajasthan. We'll take you around to see the various kind of opportunities which are available, and then we would hope to close whatever deal it is that we can close upon. So with that, I would just like to say that Rajasthan is open for business. We can connect electronically and then take it offline, and we'd love to see you in person when you come down to Rajasthan. Thank you very much. Looking forward to doing good business with you. Thank you, Mr. Pednekar, sir. Definitely the initiatives of the Rajasthan government in fostering industrial development of the state is really commendable, and it is because of that only we are getting such big investments.
and hope this this thing this dream will continue. Now it is my privilege to invite today's chief guest, Srimati Shakuntala Rawat, Honorable Minister for Industries, Government of Rajasthan. Over to you, ma'am. Rajasthan Roadshow, exploring investment opportunity in Rajasthan. आज बड़ी खुशी का दिन है कि संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए के साथ वर्चुअल रोड शो में हम हिस्सा ले रहे हैं. यहाँ पर उपस्थित मिस्टर संजय साहू, चेयरमैन सीआईआई राजस्थान एंड मैनेजिंग डायरेक्टर वेंकटेश्वर वायरस प्राइवेट लिमिटेड, मिस अर्चना सिंह, कमिश्नर ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एंड इंडस्ट्रीज कॉमर्स गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान, मेजर सचिन सैनी, हेड गवर्नमेंट रिलेशंस इंडिया सब कॉन्टेंट प्रोटेक्टर एंड गैम्बल, एच ई श्री सुधाकर दालीला, चार्ज ऑफ अफेयर्स एम्बेसी ऑफ इंडिया वाशिंगटन डीसी, मिस्टर धीरज श्रीवास्तव, कमिश्नर राजस्थान फाउंडेशन, मिस्टर आशुतोष एटी पेंडेनकर, सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स मैनेजिंग डायरेक्टर रिको गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान, मिस्टर मिखाई एम सी केब, चेयरमैन सीआईआई इंडिया बिजनेस फॉर नॉर्थ अमेरिका एंड रेजिडेंस डायरेक्टर नॉर्थ अमेरिका टाटा सन्स एंड रुक्मणी जी और सभी यहाँ पर जो भी उपस्थित हैं डीसी में. मुझे खुशी है कि राजस्थान के मुख्यमंत्री सम्माननीय अशोक गहलोत जी के नेतृत्व में जो मुख्यमंत्री महोदय का विजन है, राजस्थान एक विकास मॉडल के रूप में प्रस्तुत हो रहा है कि सामाजिक न्याय, प्रभावी प्रशासन, रोजगार सृजन पर आधारित होकर के हमारी नीति राजस्थान गवर्नमेंट की है. व्यापारिक दृष्टि से राजस्थान एक भौगोलिक दृष्टि से जो भौगोलिक वातावरण है, यहाँ का प्राकृतिक जो सौंदर्य है राजस्थान का, यहाँ का जलवायु स्वच्छ है, पानी हो पर्याप्त मात्रा में है, अच्छा प्रशासन है, रोजगार की व्यवस्था अच्छी है, कानून व्यवस्था अच्छी है, तो सभी स्वास्थ्य की दृष्टि से हो तो राजस्थान में पर्याप्त सड़कें हैं और जो आधारभूत जो सुविधाएं होती हैं वो सभी परिपूर्ण है. कृषि उत्पादन में हो, एक सौंदर्य की दृष्टि से आकर्षक राज्य हमारा माना जाता है भारत देश में, और अदर कंट्रीज से भी यहाँ पर पर्यटक स्थल, जो हमारे यहाँ रेतीला इलाका है, कहीं नदियां हैं, कहीं पहाड़ है, तो ये एक आकर्षक दृष्टि से है. राजस्थान गवर्नमेंट की जो योजना है, जो निवेशकों के लिए कई तरीके के प्रावधान रखे गए हैं कि निवेशक को यहाँ आने पर किसी तरीके के ऑफिस में चक्कर नहीं काटने पड़े, वन स्टॉप शॉप जो राजस्थान गवर्नमेंट की नीति है कि एक ही छत के नीचे आपको सारी सुविधाएं अवेलेबल हो जाएंगी. और राजस्थान गवर्नमेंट ने जो कुटीर उद्योग धंधे हैं उनको प्रोत्साहित करने के लिए जो राजस्थान के और भारतीय जो पारंपरिक उद्योग धंधे हैं, कुटीर उद्योग धंधे हैं, जैसे रंगाई है, छपाई है, कढ़ाई है, यहाँ का भंदेज है, कोटा डोरिया है, भीलवाड़ा टेक्सटाइल्स में है, तो कारपेट बनाना है, तो ऐसे उद्योग धंधों को प्रोत्साहित करने के लिए राजस्थान गवर्नमेंट ने कई तरीके की योजनाएं लेकर आए हैं कि 10 करोड़ रुपए से ऊपर तक के निवेशों के लिए वन स्टॉप शॉप क्रियान्वयन किया गया है. राजस्थान औद्योगिक विकास नीति 2019 जो लागू की गई है उसमें अनुकूल औद्योगिक आधारभूत संरचना, प्रतिस्पर्धात्मक वित्तीय प्रोत्साहन, कुशल मानव संसाधन, संतुलित क्षेत्रीय औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए नवाचार, पर्यावरण संरक्षण और नई तकनीकी उन्नयन का नियम बनाए गए हैं. इसके तहत जो 25 लाख रुपए तक का ऋण लेगा उस पर 8% ब्याज अनुदान राशि देय होगी, 5 करोड़ रुपए तक 6% ब्याज अनुदान राशि देय होगी, 10 करोड़ तक, इस तरह से अलग अलग लाखों में और करोड़ों में अनुदान राशि सरकार की तरफ से योजना बनाई गई है जिससे कि
जो निवेशक आए उसे सारी सुविधाएं यहाँ पर अवेलेबल की जा सके और राजस्थान की प्रथम हस्तशिल्प नीति शीघ्र ही यहाँ पर जारी की जाएगी, जो कि जयपुर के चाहे यहाँ पर बगरू में जो कंपनियां लग रही है उनकी जो पहले से चलती आ रही है उन्हें सुविधाएं देना हो राजस्थान गवर्नमेंट की, ये सारी सुविधाएं स्टेट गवर्नमेंट राजस्थान के मुख्यमंत्री महोदय की जो योजनाएं हैं अगर उन्हें देखा जाए तो पूरे भारत देश में नहीं अदर कंट्रीज में भी सराहा गया है। कोरोना काल में जो राजस्थान सरकार का राजस्थान के मुख्यमंत्री महोदय का प्रबंधन रहा कि किस तरीके से राजस्थान में कोई भी व्यक्ति भूखा नहीं सोएगा, कोई पैदल नहीं चलेगा, किसी भी स्टेट का हो उसे राजस्थान गवर्नमेंट की तरफ से सभी सुविधाएं दी गई, या किसी की कोरोना काल में डेथ हुई तो उन्हें 1 लाख रुपए देना, बच्चों को फ्री शिक्षा देना, उनके आश्रितों को पेंशन देना और चिरंजीवी योजना जो कि लेबर और बीपीएल का ऑटोमेटिक पॉलिसी में से जुड़ना और आम व्यक्ति भी सिर्फ और सिर्फ 850 रुपए सालाना के 850 रुपए देकर के जुड़ सकता है, लाखों का ट्रीटमेंट वो फ्री में प्राइवेट हॉस्पिटल्स में करा सकता है। राजस्थान गवर्नमेंट की ऐसी योजना है और राजस्थान गवर्नमेंट सरकार और राजस्थान के मुख्यमंत्री का जो निवेशकों को आकर्षित करने का जो विजन है कि हम अभी 24 और 25 जनवरी को समिट राजस्थान करने जा रहे हैं जिसमें हजारों ही नहीं बल्कि लाखों के इन्वेस्टर्स हमारे यहाँ आए हैं। राजस्थान में नई नई कंपनियां आ रही हैं और भी आने का प्रयास भी कर रही है, हमारा प्रशासन पूरा इसके लिए धन्यवाद का पात्र है कि ये बहुत मेहनत कर रहे हैं उसके लिए। और सबसे बड़ी जो स्टेट गवर्नमेंट की योजना है कि प्रत्येक जिले में रोड शो कर रहे हैं जो कल अभी भीलवाड़ा से शुरू हुआ है, जिससे कि जो कहना चाहिए छुपा हुआ है कुछ जो बंद हो गए पारंपरिक धंधे उनको आगे आने का मौका मिलेगा, ये सरकार की योजना है। मेरी तरफ से राजस्थान सरकार की तरफ से आप आमंत्रित हैं, जो हमारे यहाँ का स्लोगन है पधारो हमारे देश, तो मैं आप सभी से अनुरोध करना चाहूंगी कि जो आप सुविधाएं चाह रहे हैं जिस सुविधाओं की आप उम्मीद रखते हैं वो राजस्थान गवर्नमेंट और हमारा प्रशासन आपके साथ खड़ा मिलेगा, आप राजस्थान आइएगा, मोस्ट वेलकम।